निषिद्ध कराଯାଇଥିବା कफ सिरप को महजुद रखी निशाड़ी को चढ़ा दाम रे बिक्री कराଯାउଥିବା अभियोग रे आज अबकारी विभाग एवं ड्रग्स नियंत्रण विभाग द्वारा मिलित भाव रेमुणा गोलेई स्थित आरोग्य मेडिकेयर औषध दुकान उपर चढ़ऊ करी गोदाम रे महजुद विपुल परिमाणर सिरप जबत करने सहित मालिक को गिरफ्त कर गोदामरू 40 ग्राम लेखाएं सिरप भर्ती 202टी बोतल जबत होइथिबा बेले मालिक अमृत प्रीतम महापात्र गिरफ होइछंती। साधारण बिक्री निषिद्ध थिबा बा डाक्तरंक उचित प्रेस्क्रिप्शन परे बिक्री योग्य कोडिन फॉस्फेट नामक कफ सिरप सही दुकान रे बिक्री होउथिबा विभाग निकट रे अभियोग हेबारु अबकारी विभाग उक्त दुकान को निज स्कानर रे रखिथिला। रेमुणा गोलेई और आखपाख अंचल केतेजन निशाड़ी से दुकान नियमित उक्त कफ सिरप किणुवा स्पष्ट होगा पर विभाग द्वारा गोपन भाव किसी लोकों से दुकान को पठा जाइथिला। चालाक दुकान मालिक सिरप को दुकान रे न रखी गोदाम रे रखुथिले एवं निशाड़ी को चढ़ा दर रे बिकी बेस मुनाफा कमाउथिबा जणा पड़िथिला। शेषरे गुरुवार संध्यारे जड़े सूचनादाता दुकान उक्त बोतल किनिबा पई पठा जाइथिला एवं से दुकान परिवर्ते गोदाम रू ताहा किनी फेरिथिले। यह स्पष्ट होगा पर शुक्रवार मध्याह्न विभाग पक्षरु चढ़ऊ करा जाइथिला। तेबे प्रति औषध दुकान रे बिना फार्मासिस्ट रे औषध बिक्री करा जाई पारिबो नाही बोली सरकारी नियम रहिथिबा बेले औषध दुकानी केवल लाइसेंस पाइबा पई आवश्यक कागजपत्र बଳରେ फार्मासिस्ट दर्शाउछंती। लाइसेंस प्राप्त होगा पर वास्तव में सही फार्मासिस्ट माने कार्य नथांती, जहाद्वारा नकली और निम्नमानर औषध बिक्री वृद्धि पाउछि। एहिभଳି बेआईन और नकली औषध कारबार वृद्धि दृष्टि ओडिशा राज्य फार्मासिस्ट संघ पक्षरु चलित मास 19 तारिख रे राज्य मुख्य शासन सचिवंक अभियोग शुणाणी प्रकोष्ठ रे अभियोग हेबा परे एहिभଳି कार्यानुष्ठान आरंभ होइथिबा कुहा जाउछि।